दोस्तों, इस बंदे का तो चीन में बहुत बड़ा नाम बन गया। दरअसल ये बंदा नौकरी करने के लिए चीन के देश में जाता है। तभी इस लड़के को वहाँ की 5 स्टार होटल का मालिक आता है और इसे चैलेंज देता है, अगर तुम मेरे लिए कुछ ऐसा बना देते हो जो मैंने आज तक नहीं खाया तो मैं तुम्हारे लिए अपने 5 स्टार होटल में नौकरी दे दूंगा। इस लड़के की माँ बहुत ज्यादा बीमार होती है, इसलिए ये लड़का चैलेंज को पूरा करने के लिए खाना बनाने में लग जाता है। दोस्तों, इस छोटे से लड़के ने लास्ट में तो मालिक के लिए ऐसा खाना बनाया जिसे देखकर पूरा चीन देश हैरान हो गया। उसे देखने से पहले अगर आप भी एक जीनियस हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आप गधे हो तो रहने दो, कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा नाम। लास्ट में तो इस लड़के ने मालिक के लिए कितना शानदार खाना बनाया जिसे देखकर मालिक ने इसकी नौकरी पक्की कर दी।